الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین کرام پیغام سیرت النبی وہی آپ کی پسندیدہ سیریز اسے لے کر آج میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں اور آپ کا استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے درس میں ہماری بات آپ سے چل رہی تھی اور میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ اگلے درس میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی میں آپ کو یاد دلاؤں کہ پچھلے درس میں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا وہ حصہ آپ کے سامنے بیان کیا تھا جس میں آپ سورہ شعراء کی آیت نمبر 214 اترنے کے بعد وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ یعنی جس میں یہ حکم تھا کہ آپ اپنے رشتہ داروں کو کھلے عام تبلیغ کرو دعوت دو اللہ کے عذاب سے ڈراؤ تو آپ نے اس آیت کی تعمیل کرتے ہوئے اس کی بجا آوری میں آپ نے اپنے قبیلے والوں کو بنو ہاشم کو بنو مطلب کو جمع کیا اور آپ نے خطبہ دیا وہ خطبہ بڑے ہی سنجیدہ لب و لہجے میں تھا ایک اچھا پیغام تھا انسانیت کے لیے جس پر آپ کے چچا ابو طالب خوش ہوئے اور آپ کی حوصلہ افزائی فرمائی یہاں تک کہا اے بھتیجے تمہیں جو حکم ہوا ہے اسے کرو میں تمہاری مدد فرماؤں گا اور کسی بھی موڑ پر تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا حالانکہ تاریخ بتاتی ہے کہ ابو لہب نے اس مجلس میں بھی گستاخی کی اس پر ابو طالب نے جواب دیا تھا کہ جب تک میری جان میں جان ہے میں محمد بن عبداللہ کی حفاظت کرتا رہوں گا صاحب فقہ السیرت النبویہ نے صفحہ نمبر 77 پر ابو طالب کے اسٹیٹمنٹ کو انہوں نے نقل کیا ہے اس کے بعد ہوا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے ان کلمات اور ان جملوں سے حوصلہ پا کر ایک دن آپ نے صبح صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر کے آواز لگائی اور لوگوں سے کہا یا صباحا یا صباحا یہ آواز لوگوں کو جمع کرنے کے لیے لگائی جاتی تھی چنانچہ لوگوں نے سنا آپ کے قبیلے اور خاندان کے لوگ جمع ہو گئے جس میں ابو لہب بھی تھا آپ نے اس موقع پر اللہ کی حمد و ثنا بیان کر کے اللہ کی توحید ان کے سامنے رکھی اپنی رسالت کا بیان کیا یوم آخرت کا تذکرہ کیا اور آپ نے کہا میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں ذرا بتاؤ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک مسلح فوج آ گئی ہے جو تمہارے اوپر لشکر کشی کرنے والی ہے تو کیا تم اس بات کو مانو گے سارے لوگوں نے جواب دیا کہ ہاں ہم نے ابھی تک تو آپ پر صرف سچائی ہی کا تجربہ کیا ہے کہ آپ اپنی بات میں جھوٹ نہیں بولتے ہو آپ نے ہمیشہ سچائی سے کام لیا ہے اس لیے آپ سچے ہیں تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سن لو میں تمہیں آخرت کے عذاب سے ڈرانے کے لیے بھیجا گیا ہوں ابو لہب نے یہ سنا اور اس نے اٹھ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہنا شروع کیا اس کے الفاظ یہ تھے تباً لک سائر الیوم یا محمد الہذا جمعتنا پورے دن تم ہلاک اور غارت ہو جاؤ اے محمد کیا تم نے اسی کام کے لیے ہم سب کو جمع کیا تھا یہ بدتمیزی ابو لہب کی طرف سے ہوئی لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا آپ نے صبر کے ساتھ اسے سن لیا لیکن عرش والے کو برداشت نہ ہوا عرش والے نے آپ کا دفاع کیا اور قرآن کی ایک پوری سورت اللہ نے اتار دی ابو لہب کی مذمت میں جس کو سورہ مسد کہا جاتا ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب سیصلا نارا ذات لہب و امرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد کیا مطلب ہے اس کا سیرت کے اس حصے میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے تبت یدا ابی لہب و تب کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں وہ غارت ہو جائے ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب دیکھو نہ اس کے مال نے اسے فائدہ پہنچایا اور نہ اس کے اہل و عیال نے نہ اس چیز نے جو اس نے کما کر رکھا اسے کوئی فائدہ نہ پہنچ سکا سیصلا نارا ذات لہب وہ تو شعلوں والی آگ میں داخل کیا جائے گا یعنی وہ جہنم میں جائے گا
وامرأته حمالة الحطب, और उसकी बीवी भी का नाम है उम्मे जमील, वो भी जहन्नम में जाएगी, जो लकड़ियाँ ढोने वाली, लकड़ियाँ उठा उठा कर लाने वाली है, हमालत الحطب है, फी जीदिहा हबल من مسد, उसके गर्दन में रस्सियाँ हैं। इस सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गोया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का और आपका दिफा किया, और आपके साथ बदतमीज़ी करने वाले अबू लहब को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी मजम्मत बयान की, बल्कि उसे हलाकत और बर्बादी की बशारत अल्लाह ने दी, और हुआ यही कि अबू लहब हलाक हो गया। नाज़रीन किराम, पैगाम सीरतुल नबी हमें क्या मिल रहा है, हम सीरत नबवी के इस हिस्से से क्या सीख रहे हैं? इससे पता चलता है कि अगर हम सच्चाई की दावत लोगों को दें, हक बात लोगों को बताएं, संजीदा लबो लहजे के साथ किसी को बुरा भला कहे बग़ैर, तो हमारी दिफा करेंगे वो लोग जो अक्ल सलीम वाले हैं, करेंगे वो लोग जो सलीमुल फितरत हैं, बल्कि करेगा वो अल्लाह भी हमारी सपोर्ट, जो आसमान वाला है, जो अर्श का मालिक है, जो आसमान और ज़मीन का बनाने वाला है। अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया, लेकिन अर्श वाले ने ये मजम्मत बयान फरमा दी। क्या हुआ? अबू लहब बीमार हुआ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कुछ फरमाया था उसके मुताबिक उसको ऐसी बीमारी हुई कि वो ताऊन की ज़द में आ गया। इस तरह की मौत वो मरा है कि खुद उसके घर वाले उससे नफरत कर रहे थे, वो हलाक को बर्बाद हो गया। और क्यों नहीं, जब अल्लाह ने उसकी मजम्मत की, अल्लाह ने उसकी हलाकत की बशारत सुना दी, तो फिर ऐसा इंसान आखिर कैसे बच सकता है? इसलिए कि अल्लाह की बातें तो सच्ची होती हैं, बल्कि अल्लाह से ज़्यादा सच्ची बात और किसकी हो सकती है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा सच्ची बात किसकी हो सकती है? ये अल्लाह है जिसने कुरान करीम को नाजिल फरमाया, और फरमाया ओमन असदक मिन अल्लाह क़ीला, दूसरी जगह फरमाया ओमन असदक मिन अल्लाह हदीसा, अल्लाह से ज़्यादा सच्ची बात किसकी हो सकती है? जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बने, आपकी दावत में रुकावट बने, उनके साथ यही हश्र हुआ। आगे इंशाल्लाह और भी वाक़यात में इस ताल्लुक़ से ज़िक्र करूँगा, लेकिन यहाँ पर जो एक चीज़ और हमारे लिए दर्स है, इबरत है, नसीहत है, वो ये कि वहीं पर दूसरी तरफ आपके चचा अबू तालिब, जो तमाम तर कोशिशों के बावजूद इस्लाम नहीं लाए, बल्कि वो कुफ्र की हालत में रहे, लेकिन उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ नहीं पहुँचाई, बल्कि हर मोड़ पर आपके साथ रहे। जहाँ कहीं से तकलीफ़ आती हुई देखी, उन्होंने उसको हटाने की कोशिश की, हर मोड़ पर आपका साथ दिया, और आप पर दस्ते शफ़क़त रखते रहे जब तक उनकी जान में जान रही। उन्होंने आपका दिफा किया, जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमेशा ये ख्वाहिश रही कि हमारे चचा ये इस्लाम ले आएं। आखिरी दम तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दावत देते रहे, समझाते रहे, बात समझ में भी आ गई, लेकिन आपके चचा अबू तालिब यही कहते रहे कि मैं अपनी कौम, मैं अपने कबीले, मैं अपने ख़ानदान के दीन को कैसे छोड़ दूँगा। जब मौत का वक्त करीब आया, उस वक्त भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब से कह रहे हैं, चचा ज़रा मेरे कान में तो बोल दो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, चचा मेरे कान में तो कह दो, ये कलिमा पढ़ लो, कल क़यामत के दिन मैं अल्लाह से सिफारिश करूँगा कि अल्लाह मेरे चचा को बख्श दे। लेकिन वहीं पर बैठे हुए अबू लहब, वहीं पर बैठा हुआ अबू जहल, वो बार बार ये कह रहे थे, ए अबू तालिब, क्या अपने बाप और दादा के दीन से फिर जाओगे? क्या उनका तरीक़ा छोड़ दोगे? क्या इन लात और हुबल, इन उस्सा और मनात के मुनकिर हो जाओगे? अबू तालिब यही कहते रहे कि नहीं, मैं अपने बाप और दादा के दीन पर हूँ। इस तरह से उनकी वफ़ात दीन कुफ्र पर हुई, मिल्लत कुफ्र पर हुई, वो इस्लाम नहीं ला सके, पर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हामी और नासिर थे, इसलिए उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे हल्का अजाब रखा है। वो ये कि क़यामत के दिन उनको जहन्नम की जूती पहनाई जाएगी, और उसकी गर्मी से उनका दिमाग खौल रहा होगा। ये सिर्फ इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो शफ़ीक़ और मेहरबान थे, उनकी ज़ात का सपोर्ट किया करते थे, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके अजाब में तख़फ़ीफ़ कर दी। चौथी नबूवत ही में, यानी आपके नबी बनाए जाने के चौथे साल में, अल्लाह ताला ने एक और वही आप पर भेजी, कुरान करीम की सूरह हिज्र, सूरत नंबर 15 आयत नंबर 94, और अल्लाह ने फरमाया फसदा बिमा तुमर व आरिद अनिल मुशरिकीन, के नबी
अब जिस काम का आपको हुक्म दिया गया है उसे खोल खोल कर बयान कर दीजिए और मुशरिकों से मुंह फेर लीजिए। यानी गोया इसमें इस बात का ऐलान था कि बाप को सिर्फ तौहीद की बात नहीं करनी बल्कि तौहीद की तरफ दावत देने के साथ साथ आपको शिर्क की मजम्मत भी करनी है। जाहिर सी बात है कि ये मरहला तो पहले से ज़्यादा कठिन था। पहले तो आपसे असल में सिर्फ अल्लाह की तौहीद और अपनी रिसालत और यौम आखरत का जिक्र फरमाया था, अब इस आयत की रोशनी में मुशरिकीन और उनके बुतों की मजम्मत भी आपको करनी है, उनके खरे खोटे को खोल खोल कर बयान करना है। जाहिर सी बात है कि ये चीज़ अहले मक्का के लिए नाकाबिल बर्दाश्त थी, लेकिन हुक्म हो चला था, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जा बजा मौका बमौका हालात की नज़ाकत को देखते हुए आपने उनको दलाइल दे दे करके समझाया। उनके माबूदान बातला की बाबत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बेशुमार दलाइल दिए और बताया कि किस तरह से ये आपके लिए बेफायदा हैं, किस तरह से ये बेबस हैं जो आपके लिए कुछ नहीं कर सकते। ये तो अपने ऊपर अगर मक्खी बैठ जाए उसे नहीं भगा सकते हैं, अगर इनको खाना सामने रख दिया जाए ये उसे खा तक नहीं सकते, न ये सुन सकते हैं, तो बताओ ये आपकी बातों का जवाब कैसे दे सकते हैं। ये चीज़ें दलील के साथ उनके सामने आपने रखी और आप उनको बताते रहे कि अब जो इंसान इन माबूदान बातिला को पूजेगा, इनकी परिस्तिश करेगा, वो कितना बड़ा गुमराह इंसान होगा, वो किस कदर राह हक से भटका हुआ होगा और कितना अहमकाना काम वो कर रहा होगा। एक बार ऐसा हुआ कि रुआसाए कुरैश मक्के के चंद सरकर्दा लोग आपके चचा अबू तालिब के पास आ गए। क्या बात है? कहा, अबू तालिब आपके भतीजे ने हद कर दी है, देखो वो हमारे माबूदों तक को बुरा भला कहने लगा है, हमें अहमक गर्दानता है, बेवकूफ़ समझता है, हमारे बाप और दादा जो गुजर चुके हैं उनको गुमराह कहता है। तो ऐ अबू तालिब, या तो आप अपने भतीजे को रोक लो या फिर हमारे और उसके बीच से आप हट जाओ, हम उसके लिए काफ़ी हो जाएंगे। रोसाए कुरैश के इस लबो लहजे का जवाब अबू तालिब ने बड़ी ही संजीदगी के साथ दिया, नर्म लबो लहजे में उनसे गुफ्तगू की और इस तरह से वो लोग चले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दावत का काम करते रहे, लोगों को तबलीग करते रहे, अल्लाह की तौहीद बताते रहे, शिर्क से बेजारी की तलकीन करते रहे। एक बार ऐसा हुआ कि उन्होंने मीटिंग की और अपने में से उन्होंने एक आदमी को मुंतखब करके अबू तालिब के पास भेजा कि जाकर के बात करो, जाकर बात करो, आखिर मोहम्मद को क्या चाहिए, वो इस तरह की बातें क्यों करता है, हमारे लातो हुबल उज्जा और मनात को बुरा क्यों कहता है, हमारे आबा व अजदाद को वो गुमराह क्यों समझता है, हमें हमाकत से वो क्यों ताबीर करता है, क्या चाहिए उसे, जाओ उनसे बात करो और ज़रा ये बातें रखो कि उनकी मर्ज़ी क्या है। वो लोग आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उनका मुंतखब करदा सफ़ीर आया और उसने आकर कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर आप क्या चाहते हो, हमारे माबूदों को बुरा भला कहने के लिए आपको क्या मिलता है, आप हमारे बाप दादा को गुमराह समझते हो, आखिर ऐसा क्यों है, आपको चाहिए कि ज़रा बता तो दो, क्या आपको मक्के में एक मालदार तरीन इंसान बनना है, अगर आपकी ये ख्वाहिश है तो बस कह दो, हुक्म करो, हम तमाम मिलकर के इतना सारा चंदा जमा कर लेंगे, इतनी सारी दौलत आपके कदमों में ला कर रख देंगे कि आप मक्का के अमीर तरीन इंसान बन जाओगे, और अगर आपको सरदारी की ख्वाहिश है तो इसका भी इजहार करो, हम सब लोग तुम्हें कुर्सी देने के लिए तैयार हैं, तुम्हें मनसब और मर्तबा देने के लिए तैयार हैं, इसमें भी देर नहीं लगेगी, और अगर किसी खूबसूरत तरीन लड़की से शादी करना है तो आखिर बताने में देर क्यों, ज़बान तो खोलो और हम मक्के की हसीन तरीन लेडी को लाकर आपके सामने हाजिर करेंगे, आपकी शादी उससे करवा देंगे, आखिर क्या चाहते हो, और अगर ये सारी बातें नहीं हैं तो ज़रा बताओ क्या कहीं आप में पागलपन तो नहीं है, आप जुनून का शिकार तो नहीं हो, अगर ऐसी बात है तो बता दो, हम लोग आपका इलाज करवा देंगे, आपके लिए कोई अच्छा मुआलिज ढूंढ लेंगे और आपका उससे इलाज करवा देंगे ताकि आप इन सारी चीज़ों में मुलव्वस दोबारा ना हो। ये बातें जब उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुझे इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं। एक शायर ने बड़ी अच्छी बात कही है, इसी की तर्जमानी करते हुए, कि मेरे हाथों में लाकर चाँद सूरज भी अगर रख दो, मेरे हाथों में लाकर चाँद सूरज भी अगर रख दो, मेरे कदमों तले रुए ज़मीं का मालो ज़र रख दो,
मगर मैं दीन हक से बाज हरगिज़ा नहीं सकता, ये बुत झूठे हैं, मैं झूठों को सजदा कर नहीं सकता। बहरहाल वो वापस तो चले गए, लेकिन अब वो आपको सताने के दर पे हो गए। आपकी दावत और आपके मिशन का मजाक उड़ाने के लिए उन्होंने ठान ली, उसका इस्तेहज़ा और तमस्कुर करने लगे। जहाँ कहीं आप किसी से बातें कर रहे होते, वहाँ वो शोर गुल मचाते थे। और इसी तरह से वो आप सल्लम और आपके मिशन को तकलीफ़ दे रहे होते थे। बल्कि बाज़ दफ़ा तो ऐसा हुआ कि उसी खाने काबा की सहन में, उसी खाने काबा के पास उकबा ने आपके गले में रस्सी डाल दी और आपके गले को दबाना चाहा, खींचना चाहा, लेकिन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाई। अबू जहल ने हालत सजदा में ला कर के आपके ऊपर ऊँट की बड़ी ओझड़ी रख दी, आप उसके नीचे दबे पड़े हैं। जब हज़रत फ़ातिमा की नज़र पड़ी, तब आकर के वो ओझड़ी आपके ऊपर से उठाई गई और आपको निजात दिलाया गया। इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ वो मुख्तलिफ साजिशें करने लगे और आपके सहाबा को सताने लगे। कहीं सुमैया को सताया जा रहा है, कहीं अम्मार और यासिर को सताया जा रहा है, कहीं बिलाल हबशी को ईज़ाएँ पहुँचाई जा रही हैं, कहीं सुहैब रूमी को अज़ियतें दी जा रही हैं, कहीं खब्बाब इब्ने अरत को सूली पर चढ़ाया जा रहा है। और इस तरह आप पर ईमान लाने वालों का अरसे हयात तंग कर दिया है। मक्के की सरजमीन उन लोगों पर जो अहले ईमान थे, इन लोगों ने तंग कर दी, इस कदर सताया। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र की तलखीन करते रहे। एक मरतबा हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके बेटे अम्मार, उनके शौहर यासिर, इनके पास से आप गुज़रे। कबीले बनू मखसूम उनको तकलीफ़ें दे रहे थे, सता रहे थे, टॉर्चर कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते से गुजरते हुए गए तो आपने कहा, सब्रन या आला यासिर, सब्रन या आला यासिर, इन मौइदकुम अलजन्ना, ऐ यासिर के ख़ानदान वालों सब्र करो, तुम्हारा ठिकाना जन्नत है। अम्मार ने सब्र किया, यासिर ने सब्र किया, हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सब्र किया। आखिरी दम तक अबू जहल ये कहता रहा कि सुमैया, तुम इस दीन से बाज आ जाओ, दीन मुहम्मदी को छोड़ दो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इनकार कर दो। लेकिन सुमैया यही कहती रहीं कि अब ये दौलत मिल गई है, आप मुझसे नहीं छीन सकते। जोश और तैश में आकर अबू जहल ने बर्छी निकाली और हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शहीद कर दिया। ये वो खातून हैं जिन्हें इस्लाम में सबसे पहली शहादत मिली है। इस तरह से सहाबा सताए गए और इनकी ईज़ाओं का सामना उनको करना पड़ा। बिलाल हबशी हैं, ग़ुलाम हैं, अभी आज़ाद नहीं हुए, इनको मक्के के लोग सता रहे हैं, अवबाशों के हवाले कर दे रहे हैं। वो अवबाश इनके हाथ और पैर में रस्सियां बांधकर मक्के की गली कूचों में घसीट रहे हैं, तकलीफ़ें दे रहे हैं और इकरार करवा रहे हैं, ऐ बिलाल, क्या अब भी तुम अल्लाह अहद का इनकार नहीं करोगे? लेकिन हर लहजा और हर लम्हा अगर बिलाल की ज़बान कोई बात कहती थी तो यही अल्लाह अहद, अल्लाह अहद, हत्ता की तपती हुई रेत पर उनको लिटा दिया जाता था, नंगी पीठ करके उनको सुला दिया जाता था। उनके पीठ से उस गर्म रेत की वजह से, उसकी शिद्दत की वजह से उनकी चमड़ी जल जाती थी और उससे जो पानी निकलता था उससे वो चीज़ नम हो जाती थी। और इस तरह से ये तकलीफ़ें झेलते रहे, बर्दाश्त करते रहे, आप और आपके सहाबा दीन की तबलीग करते रहे और इस राह में तमाम तकलीफ़ों का सामना करते हुए अल्लाह से मदद तलब करते रहे। आखिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आपके सहाबा को ये इजाज़त मिल गई कि ठीक है, अगर मक्के की सरजमीन तुम्हारे लिए तंग हो गई है तो तुम यहाँ से हबशा की तरफ हिजरत कर सकते हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाज़त दे दी, इसलिए कि जो हबशा, जिसको इथोपिया कहा जाता है, वहाँ का जो बादशाह था नज्जाशी, वह अहले किताब में से था, ईसाई था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मुसलमानों के ताल्लुक से ज़रा नरम पाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को वहाँ जाने का हुक्म दिया। इस तरह सहाबा ने सबसे पहले जिस मुल्क का सफ़र किया है अपने दीन और ईमान को बचाने के लिए, वो नज्जाशी का मुल्क है, जिसे हबशा कहा जाता है, जहाँ के रहने वाले बिलाल हबशी थे और जिन्हें मौज़िन रसूल बनने का शर्फ मिला। इस तरह से कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत बिलाल को ख़रीद कर आज़ाद कर दिया और उसके बाद वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करते रहे, आपके खुद्दाम में शामिल हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे चलकर उनको मस्जिद नबवी का मौज़िन बनाया
और मकाम तो ये है कि अल्लाह के रसूल सासन जब मेराज को गए तो वापस आकर आपने हज़रत बिलाल को जन्नत की बशारत दी। कहा, बिलाल ज़रा ये बताओ कि मैंने जन्नत में तुम्हारे चप्पल की आवाज़ सुनी है, क्या करते हो, तुम्हारे क्या आमाल हैं? उस वक्त बिलाल ने जवाब दिया था कि अल्लाह के रसूल, मैं तो वही करता हूँ जो आप करते हैं, आपके सहाबा करते हैं, जिसका हुक्म अल्लाह ने दिया है, कोई ख़ास चीज़ तो नहीं। नहीं बिलाल, कुछ ज़रूर करते हो। बिलाल ने जवाब दिया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ एक अमल करता हूँ मैं जो बराबर करता चला आ रहा हूँ, और वो अमल ये है कि जब भी मैं क़ज़ाए हाजत के लिए जाता हूँ, मुझे वज़ू की ज़रूरत महसूस होती है, मैं फ़ौरन वज़ू करता हूँ, और वज़ू करने के बाद मैं आकर के तहियतुल वज़ू दो रकात नफिल पढ़ता हूँ। ये मेरी बराबर आदत है, हमेशा बावज़ू रहना, वज़ू करने के बाद दो रकात नफिल पढ़ लेना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हाँ बिलाल, तुम्हारी यही वो सिफत है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें जन्नतियों में शामिल कर लिया, तुम्हारे चप्पल की आवाज़ मैंने जन्नत में सुनी, यानी तुम जन्नती हो। सुभान अल्लाह, दीन की राह में सब्र करने का इतना बड़ा नतीजा, ऐसा अच्छा रिज़ल्ट। नाज़रीन, सीरत के इस हिस्से में हमारे लिए क्या पैगाम, यही कि अगर हमें ईमान को बचाने के लिए, दीन पर कायम रहने के लिए हमें अगर तकलीफ़ों का सामना करना पड़े, अज़ियतें झेलनी पड़ें, तो हमें सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन सब्र करने की वजह से हमें इसका अच्छा बदला अता करने वाला है, जैसा उसने नबी और आपके सहाबा को अता फरमाया। वक्त हो गया है, बातें तो और भी करना चाहता था, इसलिए कि आप दिल जमाई का सबूत देते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन मजबूरी है कि टाइम से ज़्यादा नहीं कहा जा सकता, इसलिए आज हमें इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर अगली नशिस्त में मैं आपसे मुलाकात करूँगा, तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।